फ्रेंड्स, मैं आपके सामने एक वीडियो लेके आया हूँ वाउल साउंड का, जो आज थोड़ा सा स्पेशल है। ए साउंड जो है शॉर्ट है, वाउल साउंड है, और वाउल साउंड को हम वोकल कॉर्ड से बोलते हैं, यानी यहाँ से बोलते हैं। और टेक्निकल नेम हमें बताता है कि ये साउंड जब हम बोलेंगे तो कहाँ हमारी टंग होगी, कहाँ हमारा टीथ होगा, और किस तरह से हम आवाज़ निकालेंगे। नियर, ओपन, फ्रंट, अनराउंडेड। नियर का मतलब है कि आपकी जो टंग है शुड बी क्लोज योर टीथ। ये जो बॉटम टीथ है इसके पास में रहेगी। कैसे रहेगी देखिए एक बार, ये मेरी टंग है, हाँ। और जो हमने ए बोला था उसमें अपर साइड में थी, ओके। एंड फ्रंट यानी सामने रहेगी, और आपके जो लिप्स हैं वो अनराउंडेड रहेंगे। हाउ टू प्रोनाउंस, इसे प्रोनाउंस कैसे करेंगे ये देखें। पुट योर टंग लो, आपकी जो टंग है उससे लो पुट यानी रखिए नीचे पीछे की ओर, ये लो है। एंड एट द फ्रंट, और ये सामने क्यों रखना है, यानी नीचे भी रखना है और सामने भी रखना है। फ्रंट ऑफ योर माउथ, अपने मुंह के। एंड स्ट्रेच आउट योर लिप्स, और आपकी जो लिप्स है उन्हें आप स्ट्रेच आउट कीजिए, यानी फैलाइए, स्प्रेड कीजिए इसे, ओके। और इसके साथ ज़्यादा भी नहीं फैलाना है वैसे। डाउन योर लोअर जो, आपका जो है यानी जबड़ा जो है नीचे वाला है उसको को नीचे करना है, ए इस प्रकार से। एंड मेक ए शॉर्ट वाउल साउंड विथ योर ओपन माउथ, यानी ये बनाते समय आपका जो मुंह है वो ओपन रहना चाहिए, खुला रहना चाहिए। देखिए कैसे, ये मेरी टंग इस प्रकार से ए, ये जो इतना लंबा नहीं खींचना आपको, इस प्रकार से यह आवाज़ जो दिख रही है वो गले के अंदर से आवाज़ आएगी, ए। इससे पहले हमने जो साउंड लगाया था वो ऐसा था, ए। आपकी जो जीभ है, टंग है, ऊपर की तरफ आती है, PET पैट, और ये है थोड़ा सा PAT पैट। साउंड यहाँ से निकलता है, आवाज़ यहाँ से निकलती है, ओके। सम कुछ एग्जाम्पल्स है वो देखें आपके, सम एग्जाम्पल्स हियर। BAT, मोस्टली ये जो आपका साउंड है ए साउंड जो है वो निकलता है ऐसे। ये तो अजीब साउंड है, जितने भी साउंड होते हैं उसमें सिर्फ सबसे अजीब स्पेशल साउंड है BAT। ये बैट नहीं, ये है बैट, BAD बैट। यहाँ से जोर आएगा, ए। पूरा मुंह ओपन करना आपको। STAMP स्टैम्प, टैम्प। DAD डैड। GLAD ग्लैड, ग्लैड। MARRY मैरी, ये मेरी नहीं है, मैरी। BAG बैग। CAN कैन, ये कैन नहीं है, कैन नहीं है, ये है कैन। ADD एड। ACTION एक्शन, एक्शन। BACK बैक। FAMILY, यहाँ पे आई होने के बावजूद भी साउंड जो वो हाफ ए का, आधा ए का है, जिसे हम स्व साउंड बोलते हैं। फैमिली, ये फैमिली नहीं है, फैमिली। SAND, ये हैंड नहीं है, हैंड। यानी यहाँ ध्यान देना है आपको, आपका मुंह ओपन रहेगा और ये जो है जबड़ा नीचे की ओर आएगा। हैंड्स, टू हैंड्स, राइट हैंड्स, लेफ्ट हैंड, ओके। FACT fact, it is right fact, it is fact। at MAN man, हर बार ही ध्यान रखें, मैन न कि मेन, मैन। ACCENT accent, accent, accent। ACT act। ACTOR जो तो फिल्मी हीरो, एक्टर। आर को साइलेंट कहा जाता है ब्रिटिश एक्सेंट में, एक्टर, एक्टर नहीं है, एक्टर। आपका मुंह जो है काफ़ी ओपन होता है। आपको बार बार कह रहा हूँ, ये साउंड थोड़ा सा अजीब है, सबसे अजीब साउंड, सबसे अलग साउंड है ये। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा गलती होती है, क्योंकि अक्सर हम इस साउंड को हम ए जैसा बोल देते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा। पहला डिफरेंस जो है इसमें टंग का डिफरेंस है, आपको बताऊँगा मैं कितना डिफरेंस है। देखिए अभी चलते हैं यहाँ पे। HABTI हैबिट, है, साउंड गले के अंदर से आ रहा है,
habit. GALAXY, galaxy. GATHER, gather, gather. FLASS, flush, less, sir. FANTASTIC, fantastic, not fantastic, no, fantastic, it is very fantastic. CHALLENGY, challenge, ये challenge नहीं है, challenge, it is my challenge. CHAPTER, chapter, ओके। ये था आपका ए साउंड। वापिस बता रहा हूँ मैं, इसमें आपकी जो टंग है, आपकी जीभ है, नीचे रहती है और आपकी जो ये टीथ है, बॉटम टीथ है, उनको टच की रहती है ऐसे। और फिर आप क्या करते हैं, हल्का सा ये जो आपके लिप्स हैं उनको स्प्रेड करते हैं और ये जो है जबड़ा है ये नीचे आता है ए, और साउंड निकलता है एकदम एंड से, गले के ए। ये थोड़ा सा अजीब है, कई बार जब ये बोलते हैं व्यक्ति तो भी हंसी भी आती है, लेकिन अंग्रेज लोग, ब्रिटिश लोग ऐसे ही बोलते हैं। यहाँ मैंने कुछ आपको एग्जांपल्स दिए हैं कि ई और ये जो ए और ए साउंड में फ़र्क क्या है। देखिए इसको मैंने कहा ए, इसे कह रहा हूँ ए, फ़र्क क्या है। देखिए फर्स्ट डिफरेंस इसका है, वो है सबसे बड़ा मेन डिफरेंस, वो है आपकी जो टंग है, आपकी जीभ है, इसमें ऊपर साइड रहती है। देखें यहाँ टच नहीं है, और आपके इसमें आपकी जो टंग नीचे रहती है, यहाँ टच। और जब हम इसे बोलते हैं तो हमारे लिप्स हल्के फैलते हैं, एट, बैट, बैट। अब इसको देखना, बैट, यहाँ देखें, बैट, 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 ऐसे हो रहा है, बैट, बैट, इसमें नीचे आ रहा है, बैट, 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 ऐसे ही है। BED, बेड, बेड, BAD, बैट, बैट, SAT, सेट, SAT, सेट, ये नीचे आएगा। PET, पैट, पैट, PAT, पैट, पैट, MET, मेट, MAT, मैट। ओके, ये था आज का आपका ए साउंड। इसके प्रैक्टिस करें आप, बहुत ज़्यादा थोड़ा डिफ़िकल्ट भी है वैसे, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो डिफ़िकल्ट नहीं रहेगा। ये सब इसका मिलता जो साउंड जो है, ये दो साउंड से मिलता है, एक तो ए से, एक आ साउंड से। ठीक है, ओके। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लें और बार बार प्रैक्टिस करते रहें। ओके, थैंक यू।